अस्सलामुअलैकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू माय चैनल। प्लीज़ वीडियो देखने से पहले शेयर, लाइक एंड कमेंट और सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। आज की मेरी वीडियो एक पीआर पैकेज के बारे में है जो कुछ दिन पहले मुझे रिसीव हुआ है गर्ल्स वेकअप एंड मेकअप की तरफ। ये एक फाउंडेशन है जो टीन्स बाय रज़िया का है, मैट फिनिश है, लिक्विड फाउंडेशन है। इसमें SPF 25 भी है और ये मेरा शेड आइवरी है और ये 40 ml की बोतल में आता है। इस फाउंडेशन का फार्मूला बहुत ही अच्छा है, नेचुरल फ्लोरेस देता है और हमें नेचुरल ब्यूटी देता है। ये बहुत ही जल्दी ब्लेंड हो जाता है, इसकी ब्लेंडिंग बहुत ही ज़्यादा अच्छी है और ये स्टे भी बहुत ज़्यादा करता है और ब्लेंडिंग में ये स्मूथ हो जाता है। अगर हमारे फेस पे लगाएं तो बिल्कुल स्मूथली ब्लेंड हो जाता है और अगर हम इसको अपने फेस पे लगाएं और सन में भी निकल सकते हैं क्योंकि इसमें SPF 25 भी है जो हमें सन की रेस से प्रोटेक्ट करती है। इस फाउंडेशन में मॉइस्चर भी है जो हमारी स्किन को हाइड्रेट रखता है और हमारी स्किन इससे बहुत ही अच्छी लगती है। और ये एक मैट फिनिश फाउंडेशन है और इसकी कवरेज मीडियम टू हाई कवरेज है जो हम पार्टी वेयर यूज़ कर सकते हैं। ये 8 to 9 आवर स्टे करता है। मैं यूज़ कर चुकी हूँ और हॉनेस्ट रिव्यू दे रही हूँ कि ये 8 to 9 आवर्स स्टे करता है फेस पर। बेस फटती नहीं है हमारी, जैसे ग्रे लाइंस पड़ जाती है दूसरी फाउंडेशंस किसी में यूज़ करने में, तो इससे ग्रे लाइंस नहीं पड़ी हैं। आप इसको ब्लेंड करके अच्छे से और आप इसके ऊपर लूज़ पाउडर या कॉम्पैक्ट पाउडर यूज़ करें, अपनी बेस को सेट करें तो आराम से 8 से 9 घंटे आप इजीली यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आप मेरी वीडियो में देख सकते हैं कि कितनी इजीली ब्लेंड हो रहा है। ना इसमें मैंने कुछ लगाया है ना कुछ, ये बहुत ही सिर्फ फाउंडेशन में अपने हाथ पे लगा रही हूँ। ये बहुत ही इजीली ब्लेंड होता है। आप इसको ब्रश की मदद से भी ब्लेंड कर सकते हैं, ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से, हाथ की मदद से, इज़ अप टू यू जैसे आपको करना हो, पर बहुत ही इजीली ब्लेंड हो जाता है। आप इसकी कवरेज भी देख सकते हैं और इसकी शाइन भी देख लीजिए। फाउंडेशन लगाने के बाद शाइन कैसा आ रहा है। ना इस पर मैंने हाइलाइटर यूज़ करा है ना कुछ, पर बहुत ही अच्छा शाइन कर रहा है। ये मेरी तरफ से हाईली रिकमेंडेड है। मैं इस फाउंडेशन को 10 में से 9 देती हूँ कि ये बहुत ही अच्छा फाउंडेशन है। आप भी ज़रूर लीजिएगा गर्ल्स मेकअप से। और मैं आपको इसका इंस्टाग्राम हैंडल भी शेयर कर दूँगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी शेयर कर दूँगी और मैं इस वीडियो पे भी अटैच कर दिया है, वो भी आप देख लें और ज़रूर जाके लीजिएगा। बहुत ही रिजनेबल प्राइस में मिल रहा है। और प्लीज़ लाइक, कमेंट एंड शेयर टू माई चैनल। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़। फिर मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में।